हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू द अनु टीवी। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको चंद मॉडर्न और यूनिक मशीन्स के बारे में बताऊंगा जो कि कंस्ट्रक्शन वगैरह के लिए बिल्कुल परफेक्ट हैं। तो दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले कहना चाहूंगा कि अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि इस चैनल की नई वीडियोस की आने वाली नोटिफिकेशंस आपको वक्त पर मिल सकें। तो दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। उम्मीद करता हूँ आपको पसंद आएगी। तो सबसे पहले बात करते हैं एबे ECI 170 की। दोस्तों, एबी ECI 170 एक इलेक्ट्रिक मशीन है। आप इस मशीन को किसी भी तरीके से यूज कर सकते हैं, जैसे कि सफाई के लिए, बर्फ हटाने के लिए या सामान वगैरह लोड करने के लिए। इस मशीन में दो पावरफुल डिस्क मोटर लगाई गई हैं और इस मशीन को स्टेनलेस मटेरियल से बनाया गया है। दोस्तों, ECI 170 को आप किसी भी तरह के रोड पर चला सकते हैं और इसको इस तरह से डिजाइन किया गया है कि इस पर बैठा ड्राइवर बिल्कुल कंफर्टेबल रहता है। इस मशीन को चलाना बहुत ही आसान है। ECI 170 को आप जॉयस्टिक और एक बोर्ड की मदद से इजीली कंट्रोल कर सकते हैं। तो दोस्तों, बात करते हैं ट्रांसमोबिल TM की। दोस्तों, ट्रांसमोबिल कंस्ट्रक्शन में इस्तेमाल होने वाली एक मशीन है। इस मशीन को एक जर्मन कंपनी प्रोप्स ने बनाया है। ये एक कम्पैक्ट मशीन है जिसको स्पेशली ब्लॉक्स वगैरह उठाने के लिए बनाया गया है। इस मशीन को चलाना बहुत ही ज्यादा आसान है। सिर्फ एक बटन पुश करने से इस मशीन का वैक्यूम ऑन हो जाता है, जिससे आप इजीली ब्लॉक्स वगैरह उठा सकते हैं और फिर उसी बटन को पुश करने से वैक्यूम बंद हो जाता है, जिसकी मदद से आप इजीली ब्लॉक को उसकी जगह पर रख सकते हैं। दोस्तों, ये मशीन तकरीबन 150 किलोग्राम के वजन को इजीली उठा सकती है। इस मशीन की मदद से कंस्ट्रक्शन में ज्यादा वक्त नहीं लगता और सारा काम तकरीबन वक्त पर हो जाता है। तो अब बात करते हैं पावर प्लांट PP की। दोस्तों, पावर प्लांट PP एक मॉडर्न मशीन है जिसको रोड की सरफेस बराबर करने में इस्तेमाल किया जाता है। इस मशीन को भी जर्मन कंपनी प्रोप्स ने बनाया है। ये मशीन दूसरी मशीन्स के मुकाबले में काफी बेहतर है क्योंकि दूसरी मशीन्स रोड की सरफेस इक्वल करने में ज्यादा अच्छी नहीं है। दोस्तों, अगर मिट्टी में कोई बड़ा पत्थर आ जाता है तो ये मशीन उस पत्थर को भी नीचे दबा देती है। तो अब बात करते हैं शीप्स फुट रोलर की। दोस्तों, नॉर्मली रोड रोलर प्लेन सरफेस में होता है, मगर ये रोलर जो आप देख रहे हैं इसकी सरफेस में छोटे छोटे ब्लॉक्स उभरे हुए हैं। दोस्तों, इस रोलर को मिट्टी का प्रेशर बढ़ाने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। मिट्टी नरम होने की वजह से रोलर को उस मिट्टी पर चलाया जाता है ताकि मिट्टी मजीद दब जाए और फिर प्लेन सरफेस के रोड रोलर से मिट्टी का लेवल इक्वल कर लिया जाता है। दोस्तों, इसकी वजह से भारी भरकम अगर ट्रैक्टर भी उस रोड पर चलेंगे तो रोड को नुकसान नहीं होगा। दोस्तों, बात करते हैं वैकन न्यूजन 803 की। दोस्तों, वैकन न्यूजन 803 कंस्ट्रक्शन में इस्तेमाल होने वाली सबसे छोटी और मॉडर्न मशीन है। इंजीनियर्स का मानना है कि टेक्नोलॉजी काफी हाई हो चुकी है। वो दौर पुराना था जब बड़ी बड़ी मशीन्स हुआ करती थी, लेकिन बड़ी मशीन्स का इस्तेमाल बड़े पैमाने की कंस्ट्रक्शन के लिए अभी भी किया जाता है। इस एक्सकेवेटर मशीन का वजन 1088 किलोग्राम है। दोस्तों, ये मशीन साइज में इतनी छोटी है कि इस मशीन को आप अपने घर के अंदर भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इस मशीन में इलेक्ट्रो हाइड्रोलिक्स लगाए गए हैं जो कि काफी ज्यादा पावरफुल हैं। न्यूजन 803 दुनिया की पहली इलेक्ट्रिक एक्सकेवेटर मशीन है। तो बात करते हैं लैंड पैड की। दोस्तों, ये मशीन जो आप देख रहे हैं इस मशीन को भी रोड प्रेशर हाई करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। इस मशीन को रोड पर यूज करने से रोड की सरफेस काफी स्ट्रांग हो जाती है। ये मशीन भी जर्मन कंपनी बना रही है। दोस्तों, मेरे हिसाब से रोड की मेंटेनेंस के लिए ये मशीन बिल्कुल परफेक्ट है। तो दोस्तों, आखिर पर बात करते हैं XXL स्लरी मिक्सचर की। दोस्तों, XXL स्लरी मिक्सचर मशीन होल्जर कंपनी बना रही है। किसी भी गारे को मिक्स करने के लिए ये एक आइडियल तरीका है। स्लरी मिक्सचर मशीन किसी भी मिक्सचर को मिक्स करने के लिए अपने आर्म का इस्तेमाल करती है। दोस्तों, इस मशीन का ये आर्म बिल्कुल पावरफुल होता है और ये तकरीबन 35 मीटर लंबा होता है, जो कि किसी भी बड़े कंटेनर में कोई भी मटेरियल को इजीली मिक्स कर सकता है।
तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट सेक्शन में मुझे जरूर बताएं कि ये वीडियो आपको कैसे लगी। इसी के साथ साथ अन्नू टीवी को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि इस चैनल के नए वीडियोस की आने वाली नोटिफिकेशंस आपको टाइम पर मिल सकें। तब तक के लिए अपना बहुत ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज।